हमारा। वो आपका घर है का? हमारा घर हुआ केला फिर है। अच्छा, तो डूब गया? सब डूब गया। नमस्कार, मैं हूँ चंद्रा और आप अभी देख रहे एक्सप्लोर वर्ल्ड। और आज मैं पटना के उस जगह खड़ी हूँ जहाँ पर पूरा पटना बाढ़ में डूबता हुआ नजर आएगा। आप मेरी साइड इधर आइए और यहाँ देख सकते हैं ये घर है जो लगभग डूब चुका है। और यहाँ से उधर भी देख सकते हैं, उधर भी सारा घर है लगभग डूबने की स्थिति में। और पानी चारों तरफ आपको पानी पानी दिख रहा होगा और ये पानी शहर में घुसने को बेताब है। जैसा कि मैं आपको अभी दिखा पा रही हूँ, पटना के ग्रामीण क्षेत्र से गंगा के जल स्तर में बढ़ने से ग्रामीण किस तरह बेघर हो गए हैं। अपने डूबते हुए घर को इन्हें मजबूरन देखना पड़ रहा है। यहाँ से रोड के किनारे किस तरह टेंट लगाकर जीवन यापन करना पड़ रहा है। आप देख सकते हैं कि अपने मवेशियों के साथ टेंट में जीवन यापन करने को ये लोग मजबूर हैं।